बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम फ्रेंड्स। अल्हम्दुलिल्लाह आज न्यू लॉट मंगवाया है जी माशाल्लाह। आज 21 तारीख दूसरा महीना 2021 है। सजावल गोट फार्म पे न्यू लॉट मंगवाया है आपके लिए और इनमें मक्खी चीनी है टोटली अल्हम्दुलिल्लाह। इसमें एक बकरी खाली है, बाकी 9 की 100% गारंटी दूंगा और प्राइस आप सब भाई ले सकते हैं। हमारे पास माशाल्लाह अच्छे से अच्छे जानवर होते हैं और ये 10 बकरियां माशाल्लाह। एक बकरी की 32,000 प्राइस होगी और ये 10 की 10 एक साथ आपको मिल जाएंगे। आने तो भैया आगे आने तो उनको बकरियां देखें माशाल्लाह अच्छे कलर में है। दो बच्चे भी दे दे माशाल्लाह। 40 से 45,000 रुपये की फी बकरी है। कलर देखें कितने प्यारे कलर हैं और बकरियां देखें हाइट में कितनी है और क्वालिटी में वो देखें माशाल्लाह। गारंटी दूंगा एक बकरी खाली 9 की गारंटी है मेरी 100% है। पूरे पाकिस्तान में अगर कार्गो चाहिए तो आपको कार्गो मिलेगा। अगर आपने हमारे फार्म पर आना है तो कल परसों हमारे फार्म पर आ जाएं, इधर आएँ, जानवर अपनी मर्जी से पसंद करें। अल्हम्दुलिल्लाह आपको इनसे बड़ी अच्छी बकरियां मिल जाएंगी, इनसे छोटी पट्टियां मिल जाएंगी। राजनपुरी, अपलक, पीतल, नागरा, शेरा, टैडी, हिरन क्रॉस, हर तरह के कमोरी, पटेरी, हर नस्ल में जानवर मेरे पास मौजूद हैं। तो दोस्तों वीडियो एंड तक देखें, लाइक करें और शेयर करें। मेरा नंबर लिख लें, अगर जिस भाई दोस्त को चाहिए स्क्रीनशॉट और व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं। और इनका जो है प्राइस 32,000 है। मेरा नंबर 033680567886 मेरा व्हाट्सएप और कॉल नंबर है। और बिलावल भाई का नंबर भी लिख लें 0316 74 78 083। और ये बकरियां पूरे पाकिस्तान में कार्गो भी दूंगा आपको इंशाल्लाह। आपने हमारे फार्म पर आना है तो विजिट करें सजावल गोट फार्म, डेरा गाजी खान में मेरा फार्म है। चीज़ें एक से बढ़ के, क्वालिटी भी अच्छी, खूबसूरती भी है और नया भी है अल्हम्दुलिल्लाह। 32,000 की एक बकरी अल्हम्दुलिल्लाह आपको मिल रही है। छोटी सी पाठ भी खरीदारी करने जाओ 18 से 20,000 रुपये की आ जाती है। जिस तरह वो बढ़ती है उसको टाइम लगता है, क्रॉस होने में, गब्बन होने में उसको टाइम लगते लगते आपकी वैसे भी 30 से 35,000 की जाके बकरी पड़ती है। और ये आपको तैयार मिल रही है, गब्बन है माशाल्लाह, सारी प्रेगनेंट है और ये अल्हम्दुलिल्लाह बहुत जल्द बच्चे भी दे देंगे आपको, इसमें ज़्यादा फ़ायदा है। तो दोस्तों आपको यही मैं कहूँगा, आप ये बकरियाँ रख लें और दो बच्चे भी देती रहें अल्हम्दुलिल्लाह। आप माशाल्लाह आगे सर्कस चला सकते हैं। बहुत अच्छी चीज़ें हैं अल्हम्दुलिल्लाह। वीडियो अच्छी लगे लाइक करें और शेयर करें, फॉलो करें सजावल गोट फार्म, डेरा गाजी खान। बिल्कुल मुनासिब प्राइस है अल्हम्दुलिल्लाह। 32,000 के एक बकरी और सारी 10 की 10 एक साथ। ये देखें जी 10 की 10 बकरियाँ एक साथ। आने तो इधर ही आने तो हट यार को। ये देखें जी माशाल्लाह बहुत प्यारी बकरियाँ हैं। जल यार को खूबसूरत बकरियाँ हैं माशाल्लाह। अच्छी हाइट है, लंबाई भी अच्छी है माशाल्लाह। आपको बहुत ज़बरदस्त बकरियाँ मिल रही हैं तो अभी रब्ता कर लें अल्हम्दुलिल्लाह। जिस भाई को चाहिए 0316 74 78 083 और 0332 725 18 17 इन नंबरों पर कॉल करें अल्हम्दुलिल्लाह। और पूरे पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह कार्गो भी करवा सकते हैं। चीज़ें देखिए आपके सामने, अच्छी हाइट है, अच्छी लंबाई है। सजावल गोट फार्म पे ये मौजूद बकरियाँ अल्हम्दुलिल्लाह। एक खाली और 9 की गारंटी प्रेगनेंट की अल्हम्दुलिल्लाह। बकरियाँ देखें माशाल्लाह, प्यारी प्यारी बकरियाँ हैं और अल्हम्दुलिल्लाह दो बच्चे देने वाली माशाल्लाह। खुद देख सकते हैं कितनी प्यारी चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद है हमारे पास माशाल्लाह। 10 अदद बकरियाँ और 10 की 10 9 सोने वाली, एक इनमें खाली, बाकी गारंटी अल्हम्दुलिल्लाह हम आपको देंगे हर चीज़ की। ये देखें पेट देखें, बड़े पेट में है और कितनी खूबसूरत बकरियाँ माशाल्लाह जा रही हैं आपके सामने।